एक चलन दो भैया, खाऊ जम के नहीं, माता रानी को भंडारो है। पुआ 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 पुआ, ये पुआ, खीर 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 खीर, पानी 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 पानी, टिंडे की सब्जी भैया, टिंडे की सब्जी, रायतो रायतो रायतो, पुआ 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 पुआ, रायतो रायतो रायतो, रायतो लेगो रे रायतो, बटुआ को रायतो लेगो। तेरी गालियां मारू रायतो, पसले तू रायतो। मम्मी का है रे हो? नहीं कतू ना है हो? तो मम्मी ये पूछो काहे के काहे फेंक के मारो है, मेरा दांत फाटा झक जाते तो का हो तो। ए भगवान ने कैसे इनके पाले पड़ गई, दोपहर तक सोते रहते दोनों बाप बेटा। और एक इनके ठर्राते इनके परेशान हूं मैं तो। कोई दिन गुस्सा आएगी तो बेलना उसे दूंगी इनके मुंह में। और एक दिन मेरी सास को लेड़ो है, जने काका बर्रावत रहेगो सपने में। एक का है मम्मी तुमने बर्रात का, तुम तो सपने देखते हैं। एक दिन तुम बर्राबे लगी थी तो वो गांव में साड़ी बिकवाई आए हो तो बातें लड़ने लगी 30 रुपया के ऊपर। नहीं आदत है ऐसी, तुम्हें बहुत है ऐसी आदत।